बॉडी के इन जॉइंट्स को क्रैक करने पर बिल्कुल वैसी ही आवाज आती है जैसा कि किसी बबल के बर्स्ट होने पर आती है, क्योंकि एक्चुअली आपके जॉइंट्स में बबल्स ही बर्स्ट हो रहे होते हैं। हमारी बॉडी के इन जॉइंट्स को सिनोवियल जॉइंट्स कहा जाता है और इन जॉइंट्स के अंदर एक फ्लूइड प्रेजेंट रहता है जिसे कि हम सिनोवियल फ्लूइड कहते हैं। अब क्योंकि सिनोवियल फ्लूइड एक फ्लूइड है, तो बाकी फ्लूइड्स की तरह ही इसमें गैसेस डिसॉल्व होती हैं। जब आप अपने सिनोवियल जॉइंट्स को क्रैक करने की कोशिश करते हैं, तो बोन्स के बीच में प्रेजेंट गैप जिसमें कि सिनोवियल फ्लूइड फिल्ड रहता है, वह इनलार्ज होता है। इस गैप के इनलार्ज होने की वजह से सिनोवियल फ्लूइड में लो प्रेशर का एरिया बन जाता है, जिसकी वजह से गैसेस बबल्स फॉर्म करने लगती हैं और इन्हीं बबल्स के फॉर्म होने की वजह से सिनोवियल जॉइंट्स को क्रैक करने पर एक पॉपिंग साउंड आता है।